नमस्कार दोस्तों, इंडिया स्ट्राइक्स चैनल पर आपका स्वागत है। तो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं यूरोपियन यूनियन में हंगेरी नामक जो कंट्री है उसमें जो गतिविधियां हो रही हैं जियोपॉलिटिक्स के संदर्भ में उसके ऊपर, और वो जो परिस्थितियां हैं वो कौन करवा रहा है, उसके पीछे किसका हाथ है, और साथ ही वो हमारे यानी हम भारतीयों के लिए भारत उसके ऊपर नजर बनाए रखना, उसको समझना क्यों जरूरी, उसके ऊपर इस वीडियो में चर्चा करेंगे। उसी के साथ अगर पॉसिबल हो, अगर उसमें कॉपीराइट ना लगता हो, तो उसमें जो क्लिप्स रेफरेंस के लिए हमने ली है जो आप भी सुनकर चौंक सकते हैं या फिर उस परिस्थिति को समझ सकते हैं और भी आसानी से, वो भी हम लगा देंगे। और अंत में रशिया यूक्रेन वॉर में से एक खास क्लिप निकल कर आई है, बहुत ही इंटरेस्टिंग, बहुत ही एडवेंचरस क्लिप है, जहां पर दो रशियन सोल्जर्स AK-47 लेकर एक यूक्रेनियन ड्रोन को डिस्ट्रॉय करने की कोशिश कर रहे हैं, उसको देखेंगे। छोटी सी क्लिप है तो अंत तक वीडियो को जरूर देखिएगा। शुरू करने से पहले वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि आपको हर प्रकार की इन्फॉर्मेशन मिलती रहे। तो आइए शुरू करते हैं। तो हंगेरी में 2 महीने पहले वहां के जो प्रधानमंत्री है विक्टर ओरबान, उसने एक एक्सपोजे किया था जिसमें उसने ये बताया कि एक स्पेसिफिक गैंग है जिसका ये प्लान है कि यूरोप में, उसमें भी खास करके यूरोपियन यूनियंस में जो कंट्री है, वे सभी कंट्रीज को हर साल एवरी ईयर 1 मिलियन रेफ्यूजीज, इलीगल माइग्रेंट्स, जो कि बोट भर भर के नाव में बैठ बैठ कर वहां पर स्पेन में, इटली में, जर्मनी में और अलग अलग जगहों पर जा रहे हैं, उन लोगों को अपने वहां पर पना देनी पड़ेगी। ये जो पर्टिकुलर प्लान था वो प्लान था जॉर्ज सोरोस के द्वारा। इसके बारे में 2 महीने पहले हमने एक वीडियो शेयर किया था जिसमें विक्टर ओरबान की वो जो स्पीच थी वो हमने शेयर की थी। अगर आपने नहीं देखी तो कोई बात नहीं, ये रही वो पर्टिकुलर स्पीच। I do remember how Mr. George Soros published his plan in English in a Project Syndicate publication. It was done 2015, September 26. And he published a plan. He said that he is my, I'm quoting, here are the 6 components of my comprehensive plan. I just quote 2 or 3 points of that. First is, he said very clearly, 2015, that, quoting again, EU has to accept at least 1 million asylum seekers annually. That was the first point. Second, he said, adequate financing is critical. And he proposed to issue long-term euro bonds for financing the migration crisis and the migrants' social and welfare taking care when they arrive to the European Union. And another point which is very important for Hungary, which is involving the territory of Hungary directly into this program, he said that, quoting them, safe channels must be established for asylum seekers, starting with getting them from Greece and Italy to their destination countries, which means to bring them to Greece, to Hungary, and then have them to go to Austria. So don't forget that what we are speaking about is not an accidental story, not a bulk of 10 years of accidental story. It's a plan which is going on. It was written. It was published. It's known. So we are fighting again an organized gang called Empire of George Soros, NGOs, who are just supporting everybody who is transgressing our legal system and our regulation, and financing illegal activity against our nation. So this is why the story is not just about migration, but it's about how this European Union is working and how George Soros was able to captive the main positions inside many institutions of European Union, buying out MPs and other leaders, and in order to execute the plan which is written, and it's against all the Christian and nation-based political forces. It's against us. It's about how to change Europe and how to eliminate and push aside all the Christian, conservative, national-based political leaders and voters from the European Union decision-making bodies. So this is the migration about, not just about migration. Sorry for it. So, जैसे कि आपने सुना, विक्टर ओरबान को, जो कि हंगेरी के करंट प्राइम मिनिस्टर हैं, उन्होंने एक एक्सपोजे करते हुए बताया कि जॉर्ज सोरोस का एक प्लान ऑफ एक्शन मिला है जिसमें उसने ये स्पष्ट किया है कि यूरोपियन यूनियन के वो भी कंट्रीज हैं उनकी डेमोग्राफीज को किस तरह से चेंज किया जाएगा, वहां की जो नेशनलिटीज है, जो कल्चर्स है, उसको पूरी तरह से कैसे तबाह किया जाएगा। उसी प्लान के अंतर्गत हर साल 1 मिलियन
रेफ्यूजीज को लेने की बात वहां पर की गई है। 1 मिलियन यानी कि 10 लाख लोगों को हर साल यूरोपियन यूनियन में पना देने की बात की गई है। उसका कंपल्शन सभी यूरोपियन यूनियन के कंट्रीज के ऊपर डाला गया है। तो उसी के चलते हंगरी के प्रधानमंत्री बहुत ही चौकन्ना हो गए हैं और साथ ही में पूरा हंगरी का जो एडमिनिस्ट्रेशन है वो भी काफी सतर्क है, वो किसी भी तरह के ऐसे एक्सटर्नल फोर्सेस का इंटरफियरेंस वहां पर नहीं होने दे, तो हंगेरी में उन्माद मचा सके, जो हंगेरी की डेमोग्राफी चेंज कर सके, जिस तरह से हमारे वहां पर हरिद्वार में हाल में हो रहा है और कई सारी अन्य जगहों पर हो रहा है, उसी प्रकार का डेमोग्राफी चेंज वहां पर भी करने की कोशिश की जा रही है सोरोस गैंग के द्वारा। ऐसा विक्टर ओरबान ने खुद, क्योंकि हंगेरी के प्राइम मिनिस्टर, उन्होंने खुद बताया। उसके बाद कई सारी गतिविधियां कॉन्स्टेंटली होती आ रही है, जिसके बारे में हम समय दर समय अपने जो व्हाट्सएप चैनल है उसके ऊपर भी वीडियो शेयर करते हैं कि किस तरह से हर रोज ऑन डेली बेसिस नाव में भर भर के कई सारे लोग अफ्रीकन कॉन्टिनेंट से माइग्रेंट्स के तौर पर यूरोपियन कंट्रीज में घुस रहे हैं और वहां पर पनाह ले रहे हैं। उसमें जो लेफ्ट लीनिंग सरकार है जिन जिन देशों में भी, चाहे वो स्पेन में ले लीजिए, चाहे वो फ्रांस में ले लीजिए, जर्मनी में ले लीजिए, इन सभी जगहों उन लोगों को पनाह दी जा रही है। यहां तक कि उन लोगों को सुविधाएं भी दी जा रही हैं, उन लोगों को एकोमोडेशन भी दिया जा रहा है, उन लोगों को फाइनेंशियल सपोर्ट भी दिया जा रहा है, उन लोगों को मेडिकल केयर भी दिया जा रहा है कुछ जगहों पर, और साथ ही में उन लोगों को फूड सप्लाईज भी दिए जा रहे हैं ताकि वो जो इलीगल इमिग्रेंट्स हैं, जो कि ओरिजिनली उन जगहों के नहीं है, उन कंट्रीज के नहीं है, जो बाहर से आए हैं, उन लोगों को वहां पर जर्मनी में, स्पेन में, इटली में और अन्य जगहों पर बसाया जा सके और उन कंट्रीज की जो डेमोग्राफी है, जो कल्चरल आइडेंटिटी, उस खत्म किया जा सके। उसी पर चलते हुए हंगेरी को भी ये फोर्स किया जा रहा है कि वे लोग भी जो रेफ्यूजीज आते हैं, जो इमिग्रेंट्स आते हैं, नाव में भर भर कर कोई भी पासपोर्ट या वीजा स्टैंप लगाए बिना उन लोगों को अपने वहां पे बना दे। लेकिन हंगेरी का एडमिनिस्ट्रेशन पूरी तरह से ये बात को लेकर क्लियर है कि वे लोग ऐसे किसी भी व्यक्ति को अपने वहां पर बना देना नहीं चाहते हैं, अपने वहां पर पनाह नहीं देंगे, वो उनके लोगों के, हंगेरियंस के नुकसानदायक, डेंजरस, लीथल। और उसी के चलते वे लोग बहुत स्ट्रॉन्ग स्टैंड ले रहे हैं, लेकिन फिर भी जैसे कि हमने बताया बैकएंड में कई सारी गतिविधियां होती है और साथ ही में समय दर समय वीडियोस आते हैं जो हम अपने व्हाट्सएप चैनल के माध्यम से भी शेयर करते हैं। उसी की श्रेणी में परसों एक वीडियो ऐसा आया जहां पर विक्टर ओरबान एक प्रेस को एड्रेस कर रहे थे। उस समय विक्टर ओरबान से पूछा गया कि क्या वे हंगेरी में इमिग्रेंट्स को लेना शुरू करेंगे या नहीं। उसमें बहुत ही स्ट्रॉन्ग लैंग्वेज में जर्नलिस्ट के द्वारा पूछा गया था विक्टर ओरबान को, देखिए वो वीडियो। Considered as a wall because there's legal migration, which will be very much needed in future if you have a look to demography and the labor market. But yeah, again, but I don't want to leave too many topics aside because we have also to open the floor and I'd like to talk it's about an important point, but who defined whether you need migration or not? Is it Brussels or you? It's impossible. Maybe you define it together, deciding to be competitive together? No. The question is why this issue does not belong to the national sovereignty. So to have migration, it's a decision of Italy, France, Germany, Hungary, Poland. It cannot be a common decision. Why you would like to force us? I understand on migration. I understand that you probably here or in Germany, you think that migration is a civilizational issue and you think that if two different kind of culture. No, I was discussing about the economy of migration, not about civilization. May I have my point? So if you think that to live together two civilization is useful and provide a better society, you can have a right to decide to do so. But if some other countries think it's too risky because of terrorism, because of public safety, because of the social burden, and if a country thinks it's too risky, we would not like to have that kind of new society, why we don't have a right to say no? That's the question, you know? So that's the reason why certain issues should not belong to Brussels to be decided, but rather stay on the national level, belonging to the sovereignty of the member states. Yeah. So, as you have seen, Viktor Orban, बार बार इसके ऊपर फोर्स किया जा रहा है अलग अलग एजेंसीज के द्वारा, अलग अलग एजेंसीज का उपयोग करके कि वो अपने वहां पर इलीगल इमिग्रेंट्स को बना दे ताकि हंगेरी की जो डेमोग्राफी है उसको चेंज इजीली किया जा सके, उसकी जो कल्चरल आइडेंटिटी है, जो नेशनल आइडेंटिटी है, उसको इजीली तबाह किया जा सके, डिस्ट्रॉय किया जा सके, ताकि दूसरी जगह पर बैठे हुए ग्लोबलिस्ट लोग जो पूरी दुनिया में
अपना पावर चाहते हैं, अपनी सत्ता बनाकर रखना चाहते हैं, पूरी दुनिया को अपने कंट्रोल में रखना चाहते हैं, वे लोग वहां पर हंगेरी में भी अपनी सत्ता चला सके, अपने पपेट बिठा सके, जिस तरह से उन्होंने यूक्रेन में बिठाया है, जिस तरह से उन्होंने हाल में बांग्लादेश, तो उसी पर चलते हुए ये कॉन्स्टेंटली होते जा रहा है। जिसके सामने कल फिर एक और वीडियो आया हंगेरी से, जहां पर हंगेरियन एडमिनिस्ट्रेशन में से ये बयान आया कि अगर ब्रसेल्स, जो यूरोपियन यूनियन का कैपिटल है, वो अगर इलीगल इमिग्रेंट्स को फोर्स करता है हंगेरी में एंटर करने के लिए और हंगेरी को फोर्स करता है उनको लेने के लिए, तो हंगेरी बसों में भर भर कर उन इलीगल इमिग्रेंट्स को फ्री बस राइड देते हुए ब्रसेल्स पहुंचा रहे हैं। तो इसी प्रकार से एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग काउंटर देते हुए हंगेरियन एडमिनिस्ट्रेशन ने यह बता दिया है कि वो लोग अपने वहां पर किसी भी इलीगल इमिग्रेंट को जगह नहीं देंगे, पनाह नहीं देंगे, जो कि वहां के लोगों के लिए, हंगेरी के लोगों के, हंगेरियंस, खतरा बन सके, डेंजरस बन सके, लीथल बन सके। तो इसी प्रकार से हंगेरी में ये एक पूरा खेल खेला जा रहा है जॉर्ज सोरोस की गैंग द्वारा, जहां पर वो लोग अलग अलग एजेंसीज का उपयोग करके वहां की सरकार के ऊपर प्रेशर बनाने की कॉन्स्टेंट कोशिश कर रहे हैं। अब ये हम भारतीयों को जानना क्यों जरूरी है, तो भारत में हाल में इसी प्रकार की घटनाएं हो रही हैं, पॉलिटिशियंस का, एनजीओस का, जर्नलिस्ट का और अन्य कई सारी अलग अलग छोटी बड़ी एजेंसीज और ग्रुप्स का, संगठनों का उपयोग करके ये जो बाहर बैठे हुए ग्लोबल एलिट्स हैं, जिसको डीप स्टेट, गहरा राज, सीक्रेट सोसाइटी या ऐसे कई सारे नामों से जाना जाता है, वे लोग यहाँ पर भारत में उन्माद मचाना चाहते हैं, वो लोग भारत अस्थिर करना चाहते हैं ताकि भारत को वो लोग अपने कंट्रोल में रख सकें और भारत में अपनी पपेट गवर्नमेंट बिठा सके। अब ऐसे लोग किन पॉलिटिशियंस को सपोर्ट करते हैं जो कि हाल में भारत की गवर्नमेंट में नहीं है, तो उसके बारे में आप लोगों को खबर मिलती रहती है। अगर आपको नहीं मिलती है तो हमारे साथ व्हाट्सएप के माध्यम से हमारे व्हाट्सएप चैनल पर जुड़े, हमारे ट्विटर अकाउंट पर भी जुड़े, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। तो हम भारतीयों के लिए ऐसी कोई भी घटना जो पूरी दुनिया में, उसको ध्यान से देखना और उसको समझना बहुत ही जरूरी हो जाता है, क्योंकि उस प्रकार की गतिविधियां भारत में भी हो सकती है, ऑलरेडी हो रही है, उसी प्रकार की घटनाएं वेनेजुएला में भी हो सकती हैं, उसी प्रकार की घटनाएं ब्राजील में भी हो सकती हैं, रशिया में भी हो सकती हैं, और सभी जगह पूरी दुनिया में जहां पर वे लोग सत्ता पाना चाहते, जो ग्लोबलिस्ट हैं, जो गहरा राज्य है, डीप स्टेट है, सीक्रेट सोसाइटी है, इल्यूमिनाटी, वे लोग वो पूरी दुनिया में अपना पावर कायम रखना चाहते हैं, वे लोग उन सभी जगहों पर ऐसी गतिविधियां करते हैं और करते रहे। तो उन लोगों की इन गतिविधियों को हम लोग हमेशा ध्यान से देखना चाहिए ताकि आगे आने वाले किसी भी प्लान को वो इजीली काउंटर कर सके और बाहर बैठे रहो भारत में उन्माद मचाने से रोक। भारत में अगर इस प्रकार की परिस्थितियां खड़ी होती हैं तो उसकी असर सीधी भारत की इकोनॉमी पर होती है और अल्टीमेट जो भारत के आम नागरिक हैं, हम और आप जैसे जो कॉमन मैन है, उन लोगों के ऊपर सीधी असर होती है उसकी। तो उसी के चलते इन चीजों को ध्यान में रखना जरूरी है। हम समझ सकते हैं कि सभी लोग ऐसी घटनाओं को कॉन्स्टेंटली ऑब्जर्व नहीं कर सकते हैं, इसीलिए समय दर समय हम आपके सामने ऐसे न्यूज लाते रहेंगे। तो आपको ये वीडियो कैसा लगा, आप क्या सोचते हैं इसके बारे में, ये हमें कमेंट में जरूर बताएं। वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। और अब वो खास वीडियो जिसके बारे में हमने आपको बताया था कि रशिया यूक्रेन वॉर से आ रहा है, जिसमें दो रशियन सोल्जर एक यूक्रेनियन यूएवी को डिस्ट्रॉय करने की कोशिश कर रहे हैं, उसका बहुत ही इंटरेस्टिंग विजुअल है, छोटा सा है, देखना ना भूलें। ऐसे अगर विजुअल्स आपको पसंद है तो हमारे व्हाट्सएप चैनल का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया है, जहां पर हर रोज हम ऐसे अलग अलग विजुअल पूरी दुनिया से लाते रहते हैं और लोगों के साथ शेयर करते हैं, ताकि हम सभी समझ कि पूरी दुनिया किस तरह से अलग अलग एक्टिव होते। मिलेंगे अगली खबर में, तब तक के लिए जय हिंद, हर हर महादेव।